आज हम लोग सीखने वाले हैं वोवेल साउंड ऑफ ए, यानी ए लगा के जो आपका ये वर्ड बना है, ये यहाँ से जो साउंड होगा, साउंड मीन्स आवाज़, आवाज़ जो होगा यहाँ से जब आप इस वर्ड को बोलिएगा तो ए का उच्चारण उसमें आएगा। जैसे एटी, एटी को क्या कहेंगे? एट कहेंगे। क्या कहेंगे? ए। अब इसमें लग गया बी ए टी, क्या हो गया? सी ए टी, एफ ए टी, एच ए टी, एम ए टी, पी ए टी, आर ए टी, एस ए टी और वी ए टी, वेट। क्या हो गया? अब आ गया आपका एपी। एपी का मतलब हो गया कि ये जो आपका साउंड होगा एप होगा। क्या होगा? एप। क्या होगा? एप। साउंड मीन्स क्या हो गया? आवाज़। यानी वर्ड को जब आप बोलिएगा, और ये वर्ड कैसा है? शॉर्ट, यानी छोटा वर्ड है। देखिए यहाँ लिखा गया है शॉर्ट वोवेल साउंड, यानी यहाँ जो साउंड होगा, आवाज़ जो होगा, यानी हम लोग वर्ड को जो प्रोनाउंसिएशन करते हैं, जो बोलते हैं, हिंदी में कहा जाए उच्चारण जो करते हैं या हिज्जे जो लगाते हैं, है ना, तो इसको जो बोलते हैं, तो ये जो ए पी है ये एप करके आएगा। कब आएगा? देखिए यहाँ लास्ट में एप, सब में एप एप आया है, यानी सी ए पी कैप। क्या हो गया? बोलिए। सी ए पी, जी ए पी गैप, टी ए पी, एम ए पी, एन ए पी, आर ए पी, एस ए पी, टी ए पी, जेड ए पी, जेप। क्या हो गया? अब देखिए यहाँ है ए एन। ए एन का मतलब लास्ट में आपका एन आना चाहिए। क्या आएगा? एन। तो एन का उच्चारण यहाँ होगा, तो बी ए एन बैन, सी ए एन, एफ ए एन, एम ए एन, पी ए एन, आर ए एन, टी ए एन, टेन। क्या हो गया? वी ए एन। अब देखिए आगे है ए जी। क्या हो गया? एज। क्या हो गया? एज। एग नहीं कहेंगे, एज कहेंगे। क्या कहेंगे? एग। एक ग, ग। जी से क्या होता है? ग। बी ए जी बैग। क्या हो गया? जी ए जी गैग, एच ए जी, एल ए जी, एन ए जी, आर ए जी, एस ए जी, टी ए जी, डब्ल्यू ए जी, वेब। क्या हो गया? अब देखिए लास्ट में यहाँ देखिए क्या है, अब ए बी। ए बी का मतलब क्या हो जाएगा? एब। क्या हो जाएगा? एब। सी ए बी, डी ए बी, जी ए बी, ए जेड, जे ए बी, एल ए बी, लैब। आप लोग सुने होंगे, प्रयोगशाला को लैब भी कहते हैं, कहते हैं ना, है ना। एन ए बी और टी ए बी। ये हो गया आपका आज साउंड ऑफ वोवेल ए, यानी ए लगाकर आप लोग इसको वोवेल ए लगाकर इस तरह से वर्ड लिखेंगे। ये आपका रैमिंग वर्ड भी इसी तरह से लिखाता है। इसी को जैसे बेट दे देगा, बेट से कहेगा इसी तरह का दो गो रैमिंग वर्ड लिखिए, तो इसी पर आधारित बी ए टी बेट, सी ए टी केट, एफ ए टी फेट, यानी समान लय वाले शब्द, यानी हिंदी में कहा जाए समान लय वाले शब्द। देखिए बैट, कैट, फैट, हैट, मैट, लास्ट में समान लय मिल रहा है ना? कि नहीं मिल रहा है? जैसे यहाँ कैप, गैप, टैप, मैप, एप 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 लास्ट में आ रहा है। ये हो गया आपका रैमिंग वर्ड भी कहेंगे इसको, है ना। एग्जाम में आता भी है, आता है ना। क्या राइट 3 रैमिंग वर्ड ऑफ बी ए टी बैट। तो बैट से 3 वर्ड के बाद लिखना है इसका 3 वर्ड को। इसके बाद है एन, जैसे आ जाएगा कैन का लिखिए, फैन का लिखिए, इसका रैमिंग वर्ड लिखिए। क्या आ जाएगा? कैन, फैन, मैन, ये सब आ जाएगा। जैसे आएगा बैग का लिखिए, क्या आ जाएगा? गैग, हैग, लेग, रेग, सैग, टैग, वेग, ये सब आ सकता है। जैसे आएगा अब कैब का लिखिए, कैब का लिखिएगा, डेव आएगा, जेव आएगा, लेब आएगा, नेब आएगा, टैब आएगा। इस तरह से आप इसका रैमिंग वर्ड भी लिख सकते हैं।
है ना। तो आप लोग इसको सीख गए ना। चलिए नेक्स्ट क्लास जो होगा उसमें अब चलेगा साउंड ऑफ वॉवेल ई। क्या चलेगा?